रमजान की जाती हुई घड़ियां है। अल्लाह करीम सब पे अपना फजल फरमा दे। हम दुनिया के धुतकारे हुए तेरे दरवाजे पे आके बैठ जाते हैं, हमारी मदद फरमा, हमें लोगों का मोहताज न फरमा। ऐ अल्लाह, माएँ बहनें बच्चियां बेचारी खुदावंदा इनके दुख दूर फरमा दे, इनको आजमाइशों से निकाल दे। जो बेचारियां औलाद के लिए रोती हैं और कहती हैं एक बेटी ही मिल जाए, उस हाल में रहने के काबिल हो जाऊं, अल्लाह उन पे रहम फरमा दे। जो जिस हाल में परेशान है उसकी मदद फरमा दे।